इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑडियो लीक्स केस की में कार्रवाई से रोक दिया और बुशरा बीबी और नजमुल साकिब को नोटिस जारी कर दिए। तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने ऑडियो लीक्स केस की समाअत की। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने इस्तफसार किया कि हाई कोर्ट ने यह तयन किया है कि ऑडियो कौन रिकॉर्ड कर रहा है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया अब तक ये तयन नहीं हो सका, तफ्तीश जारी है। कोलकाता भारत के मगरब बंगाल में आरजी कार अस्पताल के नौजवान डॉक्टर की पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ गई है। भारत की रियासत मगरबी बंगाल में एक सरकारी अस्पताल में खातून डॉक्टर को ज्यादती के बाद बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था, जिसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ गई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मुतासरा डॉक्टर के जिस्म पर बेशुमार जगहों पर चोट के निशानात पाए गए हैं। रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ कि ये चोटें से मौत से कबल दी गई थी, जबकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मजीद कई सनसनीखेज इंकशाफात हुए हैं। रावलपिंडी पाक अफगान बॉर्डर से दरअंदाजी की कोशिश में 5 फौजी मारे गए। पाक फौज के शबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक खारजी के एक ग्रुप ने पाक अफगान बॉर्डर से दरअंदाजी की कोशिश की, जिसके नतीजे में 5 खारजी हलाक और 4 जख्मी हो गए। तर्जमान पाक फौज का कहना है कि गुज़श्ता रात खारजी का गिरोह जिला बाजोड़ में दरअंदाजी करते देखा गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मौसर तरीके से दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। मुजफ्फराबाद शहर और गिरदनवा में 4.6 शिद्दत के ज़लज़ले के बायस लोग खौफजदा हो गए। आज़ाद कश्मीर, हटियां, बाला चनारी और चकोठी समेत जेहलम वैली, सवाल, सकरदू और गिरदनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ले के बायस लोग कलमा तैयबा का व्रत करते हुए घरों से बाहर निकल आए और अल्लाह से रहमत तलब करने लगे।